मध्य प्रदेश में जहरीली कफ सिरप पी के 22 बच्चों की मौत अब तक हो चुकी है। हमारे साथ इस पर बात करने के लिए स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल हैं। सबसे पहले उनको धन्यवाद देंगे, वो इसलिए क्योंकि उनके अलावा अभी कोई सरकारी नुमाइंदे इस पर खुलकर बात करने के लिए सामने आए नहीं हैं। स्वास्थ्य मंत्री पहले तो जस्टिफाई करते रहे, क्लीन चिट देते रहे, मुख्यमंत्री सवाल पूछने से रोक देते हैं। हम बात करते हैं मंत्री जी से। सर, सबसे पहला सवाल, 22 बच्चों की मौत हो गई, ये भी साफ हो गया कि जहर था कफ सिरप में, जिम्मेदार कौन? देखिए, निश्चित रूप से बहुत दुखद घटना हुई है। मध्य प्रदेश सरकार का सबसे पहला लक्ष्य है कि जो बच्चे उपचाररत हैं उनको उनकी जितनी आधुनिक सुविधाएं हैं, जितना भी उनके प्रयास कर सकते हैं वो हम लोग प्रयास कर रहे हैं। मुख्यमंत्री जी ने भी स्पष्ट घोषणा की है कि जो भी खर्च होगा वो पूरा मध्य प्रदेश की सरकार वहन करेगी। तो सबसे पहली हमारी प्राथमिकता उनका जीवन रक्षा करना है। निश्चित रूप से जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने FIR भी लॉन्च की है और अपने अधिकारियों को भी सस्पेंड करके उनके खिलाफ विभागीय जांच भी कर रही है। तो जो भी लोग दोषी होंगे उनके खिलाफ हम सख्त कार्रवाई करेंगे। साथ में मेरा ये भी निवेदन है कि चूँकि ये जो दवाई की प्रक्रिया है बनाने की और वितरण की और बिक्री की, उसमें चूँकि जहाँ से दवाई बनी है उसी पॉइंट पर गड़बड़ी हुई है और वो गड़बड़ी तमिलनाडु में स्थित फैक्ट्री में हुई है। तो तमिलनाडु सरकार भी इस पे कार्रवाई करे। फिर तो सवाल ये भी उठता है कि 2 दवाइयां और गुजरात सरकार की भी आई हैं, गुजरात की स्टेट से, तो उनकी भी चूक मानी जानी चाहिए ना? बिल्कुल, देखिए, जो भी दवाइयां आई हैं इस केस में केवल जो तमिलनाडु की दवाई है उसमें एक बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया गया था जिसके बच्चों पर यह असर हुआ। बाकी की जितनी भी दवाइयां हैं रैंडम सैंपलिंग में जिस भी प्रदेश से आ रही हैं वहाँ पर जो भी रहती है तत्काल हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं और संबंधित सरकारों को भी उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए लिख रहे हैं। सर, ये डायथिलीन ग्लाइकोल जो है ये इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है, ये जहरीला होता है, 0.1% यूज़ किया जा सकता है, कई देशों में तो यूज़ ही नहीं होता। यहाँ पर भी ज़्यादा पाया गया है। इन दो पर हम ये कह रहे हैं कि ठीक है, तमिलनाडु पे आप लोग टारगेट कर रहे हैं, फिर आप कहें कि गुजरात सरकार भी जिम्मेदार है। ना, मैंने कहा ना आपसे, आप दोनों विषय को मिलाइए मत। अभी जो घटना हुई है उस घटना में तमिलनाडु में बनी हुई दवाई से ये हुआ है, परिणाम हुआ है। बाकी की दवाइयों की जो हमारे रैंडम सैंपलिंग होती है उस रैंडम सैंपलिंग में भी जो इन दवाइयों को अमानक पाते हैं, मिलावटी पाते हैं, उन पर कार्रवाई करते हैं। जिस भी स्टेट की होती है उस संबंधित स्टेट्स को लिखते भी हैं। एक सवाल ये भी उठ रहा है कि मौत 3 सितंबर से शुरू हो गई थी, बच्चों की मौत होना, उसके बाद लगातार दिन ब दिन हर बच्चे की मौत होती रही। 29 तारीख को सबसे पहला एक्शन देखने को मिलता है। ये भी आरोप लगता है इसी बीच की मौत के आंकड़े भी छुपाए गए, क्योंकि अब जो आंकड़े आ रहे हैं उससे ये पता चल रहा है कि मौत तो हर दिन हो रही थी और 29 तारीख तक सिर्फ 6 मौतें बताई जा रही थी ना। देखिए, जैसे ये बात ध्यान में आई थी कि बच्चों को किसी कारण से ऐसा दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई है, तत्कालीन हमारे कलेक्टर ने, हमारे अधिकारियों ने, मेडिकल विभाग, हमारे स्वास्थ्य विभाग के लोगों ने भी तत्काल कार्रवाइयाँ की थी। तत्काल उस दवाइयों को भी वहाँ पर बंद कर दिया गया था, चूँकि ये बात ध्यान में आ गई थी कि एक ही डॉक्टर के द्वारा जिनका उपचार किया जा रहा है वहीं ऐसी घटना हो रही है। और फिर वो चिन्हित करते करते तत्काल उसको लगा दिया था कि इस दवाई के कारण ही हो रहा है, उसको स्थानीय स्तर पर प्रतिबंधित। सवाल ये उठता है, आपने कहा कि आप कर दिया गया था, जिस कलेक्टर ने रोक लगाई अगले दिन कलेक्टर का तबादला हो गया, अगले दिन ही स्वास्थ्य मंत्री जी का बयान आया कि कफ सिरप की वजह से ये तय है कि मौतें नहीं हुई हैं। मैसेज क्या गया पूरे प्रदेश में? ये तो भगवान का शुक्र है कि एक भी मौत बाकी जगह पर नहीं हुई, लेकिन संदेश तो ये गया कि क्लीन चिट मिल गई है। ना, क्लीन चिट किसी को देने का सवाल नहीं उठता है। जो भी दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। ये तो मध्य प्रदेश सरकार का डॉक्टर मोहन यादव जी के नेतृत्व में प्रण है। जो भी दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। आपको लगता है अब तक जो एक्शन हुआ है पर्याप्त है? ना, अभी जो एक्शन हुआ है वर्तमान तक मैं समझता हूँ कि यदि आगे भी जरूरत होगी तो मध्य प्रदेश की सरकार तैयार है। ज़्यादातर बच्चे जो मारे गए, जो मैं कहूँगा कि मारे गए, उनके माता पिता बहुत गरीब हैं। किसी ने अपना रिक्शा बेच दिया, किसी ने ज़मीन गिरवी रख दी, किसी ने पब्लिक फंड रेज किया है, तब जाकर के बच्चों का इलाज करवा पाए हैं। एक मलहम लगाने की ज़रूरत है। अब उनके बच्चे तो वापस नहीं आ सकते हैं, और आर्थिक सहायता होगी उनकी। देखिए, मध्य प्रदेश सरकार का सबसे पहला लक्ष्य है, सबसे बड़ी प्राथमिकता कि जो बच्चे उपचाररत हैं
उनके उपचार में किसी तरह की धन की कमी ना हो, किसी संसाधन की कमी ना आए, इसके लिए हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री जी, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में पूरा विभाग लगा हुआ है। मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से स्पष्ट घोषणा है कि जहां भी जितने भी धन की जरूरत पड़ेगी, माता पिता जहां भी इलाज कराना चाहेंगे, उसके लिए मध्य प्रदेश सरकार पूरा खर्च वहन करेगी। जो आपने बताया कि जिन परिवारों में इतना दुखद घटना हुई है उसकी भरपाई कर पाना तो संभव नहीं है, मैं भी जानता हूं, बहुत दुखद घटना हुई है, लेकिन फिर भी निश्चित रूप से अभी जो तात्कालिक व्यवस्था की है उस तो व्यवस्था है ही, और आगे भी आवश्यकता पड़ेगी तो निश्चित रूप से मध्य प्रदेश की सरकार विचार करेगी। कांग्रेस विपक्ष में है, कांग्रेस लगातार इस्तीफा मांग रही है, जो कार्रवाई हुई है उसको कम बता रही है, कह रही है कि स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा होना चाहिए और जिम्मेदार लोगों पर इस्तीफा होना चाहिए। आपको लगता है? देखिए, कांग्रेस का काम है जनहित के मुद्दे उठाना, जनहित की बातें करना। इस विषय में मेरा उनसे इतना निवेदन है कि मध्य प्रदेश की सरकार पूरी तत्परता के साथ में कार्रवाई कर रही है, उस जांच को भटकाने का काम ना करें, और यदि उनको इतनी ही चिंता है तो सबसे पहले जो उनके सहयोग से तमिलनाडु में सरकार चल रही है, जहां से ये दवाई बन के आई थी, उनसे मांग कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन ऐसी राजनीति में फंस जाएगा अगर इतना गंभीर विषय, तो आपको लगता नहीं है कि ध्यान भटकेगा? अब तो ये बात हो गई कि उनके सहयोग से कौन सी सरकार चल रही है, यहाँ पे किसकी सरकार है, तो ये तो बीजेपी कांग्रेस हो गया। इसी बीच बस बच्चों की मौत हो चुकी है ना, 22 बच्चे मारे जा चुके हैं। बिल्कुल, देखिए हम लोग इसमें बिल्कुल नहीं पड़ रहे, कांग्रेस जरूर ये कोशिश कर रही है, लेकिन हम कहीं से भटकाव में नहीं है। हमारी स्पष्ट नीति है, सबसे पहली प्राथमिकता बच्चों को बचाना, दूसरी प्राथमिकता के में जो भी दोषी लोग हैं, चाहे वो हमारे प्रदेश के हों, चाहे दूसरे प्रदेश के हों, चाहे कोई भी हो, उनके खिलाफ मध्य प्रदेश की सरकार सख्त कार्रवाई करेगी। एक आखिरी सवाल पूछूंगा, आप मानते हैं कि राज्य का जो स्वास्थ्य का ढांचा है मजबूत है, इतना मजबूत है? क्योंकि प्रदेश में इलाज नहीं मिला, बच्चे सब नागपुर गए हैं इलाज कराने। ना, देखिए, प्रदेश में हो चाहे पूरे देश में हो, हमारे लोकप्रिय और यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लगातार स्वास्थ्य के क्षेत्र में सुधार हो रहा है। मेडिकल कॉलेजों की संख्या दुगनी हो रही है ताकि डॉक्टरों की संख्या लगातार बढ़ सके, लगातार स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार हो रहा है। क्योंकि छिंदवाड़ा से नागपुर नज़दीक है, इसलिए वहाँ पे जाना पसंद करते हैं, और अभी जो भी सुविधा है उनसे संतुष्ट होने का सवाल नहीं है। मैं मानता हूँ कि लगातार काम करने की आवश्यकता है। सैंपलिंग में भी सर देरी हुई थी और ये बात तक सामने आई कि वहाँ डाक के माध्यम से भेजा गया, जबकि इतना गंभीर मामला था कि बच्चों की मौत हो रही थी। यहाँ पर आने के बाद भी हीला हवाली हुई, दशहरे की छुट्टी मनाते रहे ड्रग विभाग के लोग। आपको भी इस बात का संज्ञान लेना चाहिए, और आपको लगता है कि अभी और जिम्मेदार लोग होंगे और दोषी लोग हैं जिन चिन्हित करके कार्रवाई होनी चाहिए? हाँ, बिल्कुल, निश्चित रूप से, चूँकि जांच चल रही है, पुलिस भी अपनी जांच कर रही है, हमारी एसआईटी गठित की गई है वो भी अपनी जांच कर रही है, विभाग भी अपनी आंतरिक जांच कर रहा है। जो भी लोग जहाँ जिस भी स्तर पर दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। तो ये थे प्रदेश के स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल, जो बता रहे थे कि सबसे पहली जिम्मेदारी तमिलनाडु सरकार की बनती है। हालांकि अभी और कार्रवाई प्रदेश में भी होगी, चिन्हित किया जा रहा है, ऐसा आश्वासन भी वो दे रहे हैं। कैमरा पर्सन होमेंद्र देशमुख के साथ अंबुज पांडे, एबीपी न्यूज़ भोपाल।